नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। ये देखिए यहाँ की पहाड़ की वादियाँ, जहाँ तक नजर जा रही है वहाँ तक हरियाली, शांति। और उसके ऊपर बीचों बीच में ये हमारा इस्कॉन का सेंटर है, हरे कृष्णा सेंटर। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो हरे कृष्णा मिशन, ठीक है। और यहाँ पे हमारे गोपाल जी हैं केयरटेकर। अगर आप पहाड़ों में आ रहे हो और आप इसी विचारधारा के हो, यहाँ पे स्ट्रिक्टली नो नॉन वेज, नो स्मोकिंग, नो ड्रिंक, ये तीनों चीज़ें अगर आप त्याग सकते हो तो दिस इज़ द बेस्ट प्लेस वेयर यू कैन स्टे करने के लिए आप हमें कांटेक्ट कीजिए, हम आपको प्रभु जी से जुड़वा देंगे। और ये बहुत अच्छी एक पीसफुल जगह है हमारे पहाड़ों में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाकी यहाँ की ब्यूटी, आप चारों तरफ यहाँ की ब्यूटी देखिए, चारों तरफ आपको सन्नाटा ही सन्नाटा। थैंक यू सो मच।